কত বেরিয়ে গেল? বেরিয়ে গেল। টাইম স্টার্ট शुरू कर। लेडीज एंड जेंटलमैन, आज लोटस पेट्रोल एक ड्रामा प्रेजेंट करने जा रहा है जिसका नाम है द कैंपफायर केयर्स। ओह माय गॉड, कैंपफायर केयर्स। आज का कैंपफायर तो एकदम मस्त हो। मस्त? अरे हम तो सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस देंगे। बढ़िया परफॉर्मेंस। कल 10 बंदे लोग गिर गए थे और रात में मम्मी मम्मी पापा पापा बोल कौन चीख रहा था? ठीक है भाई, ठीक। चलो आज एक मैजिक दिखाओ। मैजिक दिखाओ। आज ना मैं एक फ्लेमिंग टॉर्च बनाऊं। टॉर्च? हम लोग के पास तो कैमरा ऑलरेडी है, टॉर्च क्यों लगेगा? चुप, दिस इज नॉट राइट मैन, चुप। ये ना मेरा मैजिक का रूल्स है, तुम ज्यादा मत बको। तो देख रहे हो मेरा हाथ? ये देखो सॉक्स। अरे ये तो तुम्हारा गंदा मोजा है। ये कोई मोजा वोजा नहीं है ऐसा। हाँ तुम्हारा गाड़ी नहीं, तुम ना ज्यादा मत बोलो, ठीक है? मोटू कहेंगे। अच्छा तुम लोग ने इसको बेइज्जती कर ही दी, कुछ और करो। हाँ एक भूतिया कहानी सुन। लाइटर तुम बंगाली बात हो ना? बंगाली पुस्तक भूतिया कहानी। अच्छा ठीक, चलो आज ना मैं भूत का कहानी सुनाऊंगी, वो भी बंगाली में। इसका नाम क्या है पता है? क्या? मूड़ी पेटनी। मूड़ी पेटनी? तुम बंगाली लोगों का मूड़ी को असम्मान कर रहे हो? तुम्हारा लज्जा नहीं लगता? वही बोल सकेंगे तो हर रात में ना, रात को जब सब सोने जाते हैं तब ना एक भूत आता है। पता है क्या बोलता है? वो बोलता है, अरे थोड़ा सा मूड़ी दे दो ना। भूत कब से मूड़ी खा सकते हैं? तुम मोटू भाई ना, तुम चुप रहो, बहुत बकते हो तुम। फिर और भी कुछ बोलते हैं पता है? बोलता है, अरे भाई कुछ खाना दे दो ना, मैं किसी का नुकसान नहीं करूंगा। वैसे अगर खाना रख भी दे वो तो सारा खाना ये खा जाएगा, रखने का फायदा सही क्या है? बोला है तुमने। अरे कुछ हमारे इंस्पेक्टर साहब तो नहीं है, तो कुछ और किया जाए। इंस्पेक्टर साहब आप कैसे आ गए यहाँ? अरे साहब कुछ बोलिए, बोलती क्यों बंद हो गई आपका? सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे साहब कुछ बोलिए, सब तो देख रहे हैं। अरे क्या? साइकिल, फोन, बुक, काकू। साहब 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 आप प्लीज मत बोलिए, आपका शब्द किसी को समझ तो आएगा नहीं यहाँ। इसका मतलब है कि हम सब जिसके लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं। बी रेडी, बी प्रिपेयर्ड, यही है हमारा motto। अरे भाई चुप करो, ये साहब भी हमारे एक नंबर पे है। क्या बोलते किसी को समझ ही नहीं आता है। ए ऊ ए ऊ। क्या हमारा पॉइंट तक पाना चाहते हो क्या? अरे नहीं, जो जैसे उसको तो वैसा ही बोलेंगे ना हम। लेकिन रेस्पेक्ट का नाम ही तो कुछ है। अरे हमारे साहब हमारे रिस्पेक्ट करते हैं। नहीं वो तो अरे लेकिन वो हमसे बड़े हैं ना। अरे भाई ये क्या? उस दिन तुमको याद है ये क्या बोल रहे थे हमको? ए तुम तो इतना नाटे से हो, तुमको कुछ आता है नहीं। तुम तो बोल रहे थे तुम भी बहुत बक रहे हो, चुप रहो ठीक है? हाइट क्यों बनी?
কে কি কারণে আসছে বুঝতে পারছে না निकलो बोल ना होवे ना पहली फुर्सत में निकलो होवे ना